हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल द क्यूरियोसिटी ऑफ लाइफ। यहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ साथ एजुकेशनल वीडियोज़ एवं न्यूज अपडेट्स। और आज हम शुरू कर रहे हैं एक महत्वपूर्ण सीरीज जिसमें हम आपके लिए लेकर आएंगे इंडिया के रियल हीरो और उनसे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बातें। आपने एक फ़िल्म देखी होगी जो अभी रिलीज हुई थी थोड़े दिनों पहले, जो कि बहुत ही ब्लॉकबस्टर फिल्म थी, रोबोट का एक सेकंड वर्जन आया था 2.0, जिसमें आपने एक महत्वपूर्ण किरदार जो कि अक्षय कुमार जी द्वारा निभाया गया था, पक्षीराजन के बारे में आज हम आपको रियल जानकारी देते हैं कि पक्षीराजन क्या था, कौन था और कहां से आया था। हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल द क्यूरियोसिटी ऑफ लाइफ। यहाँ हम आपके लिए लेकर आते हैं बहुत सी महत्वपूर्ण जानकारियों के साथ साथ एजुकेशनल वीडियोज़ एवं न्यूज अपडेट्स। और आज हम शुरू कर रहे हैं एक महत्वपूर्ण सीरीज जिसमें हम आपके लिए लेकर आएंगे इंडिया के रियल हीरो और उनसे जुड़ी हुई महत्वपूर्ण बातें। आपने एक फ़िल्म देखी होगी जो अभी रिलीज हुई थी थोड़े दिनों पहले, जो कि बहुत ही ब्लॉकबस्टर फिल्म थी, रोबोट का एक सेकंड वर्जन आया था 2.0, जिसमें आपने एक महत्वपूर्ण किरदार जो कि अक्षय कुमार जी द्वारा निभाया गया था, पक्षीराजन के बारे में आज हम आपको रियल जानकारी देते हैं कि पक्षीराजन क्या था, कौन था और कहां से आया था। चलिए तो फिर जान लेते हैं उस व्यक्ति की कहानी को जिसका जन्म 12 नवंबर 1896 को बॉम्बे प्रेसिडेंसी में हुआ। बॉम्बे प्रेसिडेंसी उस समय एक ब्रिटिश प्रोविंस था। इनका पूरा नाम था सलीम अली, जो कि एक इंडिया के बर्डमैन के नाम से भी जाने जाते थे। इनको बचपन से ही पक्षियों एवं बच्चों से बहुत ही गहरा लगाव था।